ये पपी है आपका जो राइट हैंड साइड में है अमेरिकन एस्किमो एंड लेफ्ट हैंड साइड में जर्मन स्पीट्स। बोथ आर मेल, दोनों मेल पपीज हैं। ठीक है, प्योर वाइट है, डार्क ब्लैक जेट ब्लैक नोज है इनकी। ठीक है, और किसी को भी परचेज करने हो, किसी को भी अगर खरीदने हो तो मुझे अपना कॉन्टेक्ट नंबर दे सकते हैं और मेरा चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं एंड शेयर भी कर सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा वीडियो मेरे को बनानी नहीं आती, जैसे भी है मैं बना के आपको दे रहा हूँ, तो कोई भाई गलत कमेंट ना करे। अभी मैं इनको नीचे छोड़कर आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, और ये काफ़ी प्ले हैं, काफ़ी अच्छे खेलते हैं। ठीक है भैया, देख लेना आप, एक्टिव हैं दोनों। ये दिल्ली में अवेलेबल है, न्यू दिल्ली।